दोस्तों फेसबुक स्टोरेज साउंड प्रॉब्लम अभी के टाइम पे ये प्रॉब्लम बहुत ही ज्यादा आ रहा है। आपको भी अगर फेसबुक पर स्टोरेज साउंड प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व आप लोग कैसे कर सकते हो इस वीडियो में आप लोग बताने वाला हूं। ठीक है, तो 1-2 मिनट के वीडियो को लास्ट तक देखना। मेरे को पहले साउंड नहीं आ रहा था, अभी आ रहा है। इधर मैं एक स्टोरी में क्लिक करके आप लोग दिखा देता हूँ। ठीक है, ये स्टोरी में क्लिक करता हूँ, देख सकते हो आप लोग सामने साउंड आ रहा है। मेरे को पहले साउंड नहीं आ रहा था, किस तरह से साउंड को मैं लाया तो आप लोग दिखा। फर्स्ट आप लोग फेसबुक को बैक करना है। इधर आप लोग क्या करना, प्ले स्टोर पे आ जाना। ठीक है, प्ले स्टोर पे आने के इधर आप लोग सर्च बटन में क्लिक करके आप लोग सर्च कर देना फेसबुक। ठीक है, फेसबुक सर्च करना है, इधर आप लोग देखना अपडेट है कि नहीं। अपडेट अगर है ना तो इधर आप लोग अपडेट में क्लिक करके अपडेट कर देना। ठीक है, अपडेट करना है तो इधर आप लोग क्या करना, बैक कर देना। बैक करने के बाद इधर आप लोग क्या करना, ऊपर सेटिंग है ना, मोबाइल का जो भी सेटिंग है ना, सेटिंग पर आप लोग आ जाना। ठीक है, सेटिंग पर आने के बाद इधर आप लोग ढूंढना है एप्स। ठीक है, एप्स वाला ऑप्शन को ढूंढना है। देख सकते हो ये वाला मेरा एप्स वाला ऑप्शन ढूंढ लिया, इधर आप लोग क्लिक कर देना। ठीक है, इधर आप लोग जब क्लिक करोगे इधर आप लोग ढूंढना है फेसबुक। ठीक है, फेसबुक अगर आप लोग नहीं मिल रहा है तो इधर आप लोग ऊपर से सर्च वाला ऑप्शन इधर क्लिक करके आप लोग सर्च कर देना फेसबुक। ठीक है, तो फेसबुक मेरे को मिल चुका है, इधर फेसबुक पर क्लिक करता हूँ। ठीक है, फेसबुक पर क्लिक करना तो आप लोग सामने इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। इधर आप लोग नीचे देख सकते हो फास्ट स्टेप, इधर आप लोग क्लिक कर देना। ठीक है, क्लिक करना इधर आप लोग ओके पे क्लिक कर देना। ठीक है, ओके पे क्लिक करना इधर आप लोग नीचे आ जाना है। नीचे आना इधर आप लोग मिलेगा स्टोरेज पे आप लोग क्लिक कर देना। ठीक है, स्टोरेज पे जब आप लोग क्लिक करोगे इधर आप लोग देख सकते हो क्लियर कैच आप लोग कर देना। ठीक है, क्लियर कैच कर दिया फिर से आप लोग इधर बैक कर देना। ठीक है, बैक करना इधर आप लोग क्या करना, मोबाइल डाटा देख सकते हो, मोबाइल डाटा में आप लोग क्लिक कर देना। ठीक है, मोबाइल डाटा में क्लिक करना इधर आप लोग दोनों अलाउ है, दोनों अलाउ रहना चाहिए। इधर आप लोग ऑफ है तो इधर दोनों को अलाउ कर देना। ठीक है, अलाउ करना है तो इधर आप लोग बैक कर देना। ठीक है, बैक करके अभी आप लोग फेसबुक ओपन करना। फेसबुक ओपन करके इधर आप लोग चेक करना है आप लोग प्रॉब्लम सॉल्व हुआ क्या नहीं। ठीक है, अगर आप लोग प्रॉब्लम सॉल्व हुआ तो बहुत बढ़िया, अगर आप लोग सॉल्व नहीं हुआ तो इधर आप लोग थ्री डॉट में क्लिक करके आप लोग फेसबुक को लॉकआउट कर देना। ठीक है, लॉकआउट करके आप लोग क्या करना, मोबाइल का जो भी फ्लाइट मोड है ना, फ्लाइट मोड को ऑन करके आप लोग ऑफ कर देना। ठीक है, इस तरह से ऑफ करके आप लोग क्या करना, बैक कर देना। बैक करके आप लोग क्या करना, मोबाइल को आप लोग स्विच ऑफ करके ऑन करना है। ऑन करना फेसबुक को आप लोग फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आप लोग देखना फेसबुक का जो भी प्रॉब्लम है, साउंड का प्रॉब्लम आप लोग सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो आज का वीडियो आप लोग कैसा लगा, उम्मीद करते हो वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक करना, इतना मेहनत करने के लिए। ठीक है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आप लोग कमेंट करके बताना नेक्स्ट वीडियो किसके ऊपर चाहिए। तो देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।